और गजर ये है हमारी बाइक का साइलेंसर, उसके अंदर ना नॉर्मली कुछ इस प्रकार की आवाज आती है, लेकिन गजर ये आवाज काफी ज्यादा कम है। तो अगर सोचो अगर क्या हो अगर उस जगह अपन लोग कुछ इस प्रकार का एक डिब्बा लगा दे, ये वाला डिब्बा है ना, तो यहाँ पर देखिए हम कुछ इस प्रकार से लगा देंगे, इस प्रकार से, और फिर देखते कितनी तेज लाउड आवाज आती है, फिर कम आती है, फिर चेंज होता है, जो भी ये देखने को मिलेगा वो आप फटाफट से वीडियो की शुरुआत कर दें। इसको हटाया हुआ आप देखना, ओ भाई साहब कितनी लाउड आवाज आ रही है। तो आप क्या करते हैं, एक्सीलेटर एक बार देखिए, तो आप सुन सकते कितनी पावरफुल आवाज आ रही है इसके अंदर। तो अब मैं इसको ना चला के ट्राई करूंगा, गियर के अंदर देखते हैं किसी हो जाती है।